अब तक का सबसे खतरनाक टग ऑफ वार क्या होगा जब महिंद्रा थार और ट्रैक्टर आपस में भिड़ जाते हैं। देखते हैं कौन जीतता है और किसमें कितना दम है। तो आप सबको पता ही होगा, महिंद्रा थार अपने जबरदस्त ऑफ रोडिंग की वजह से ज़्यादा जानी जाती है और ट्रैक्टर भी किसी से कम नहीं है, वो अपने जबरदस्त इंजन और खेती के काम से जाना जाता है। और आपकी फेवरेट कार कौन सी है कमेंट में जरूर बताना। इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस वीडियो को लाइक कर देना। पहले तो लगता है महिंद्रा थार आसानी से जीत जाएगी, पर फिर क्या, ट्रैक्टर कमाल कर देता है और महिंद्रा थार को बहुत ही आसानी से खींच ले जाता है।